Hi everyone, welcome back to the MCQ series of agriculture and rural development. Here we discuss the important MCQs related to the starting portion of the agriculture and rural development, which is important for your NABARD exam. Alright, so in today's session, I'll be discussing the MCQs related to the environment in ecology, which is in your syllabus. Alright, so before we begin, all those people who are here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon, so that you'll be notified with the upcoming videos. And you can also join our Telegram group, wherein you can also post your queries and you'll be notified with the upcoming videos and the exam notifications. All right. So starting with the first question, what kind of symbiotic relationship do pollinators have with plants? All right. So when different species interact with each other, so there are different kind of relationships that established between these two species. Now you have to identify when pollinators interact with plants, what kind of relationship they have. The options are mutualism, commensalism, parasitism, neutralism, or the competition. Here the correct answer is mutualism. Mutualism mein kya hota hai? Jo bhi species interact kar rahi hoti hai, they both get benefit from each other. Right? So pollinators, when interact with plants, they feed on these plants. Right? So they get nectar for themselves. So plants are providing food to these pollinators, while pollinators helps in the transfer of pollens, right? Which in turn is helping in the reproduction process of these plants. Right? So pollinators are helping in the reproduction of the flowers or the plants, while the plants are providing food or nectar to these pollinators, right? Now, there are different kinds of relationship. Let us understand about them. So mutualism, may both species benefit from their relationship. Example is the plant pollinators and the plant, all right? Now, the commensalism, mein kya hota hai? One species benefits and the other is unaffected. Ek ko fayda ho raha hai, dusre ko koi nuksan nahi ho raha hai. So birds that live in trees, so birds if trees mein reh rahi hai, to trees kya kar rahi hai? Ek tarike se they are providing a home to these birds while it is not affecting these plants. So plants ko koi aisa nahi hai, nuksan ho raha hai ya koi fayda ho raha hai. These trees are unaffected. Alright. Now parasitism mein one species benefits while the other one get harmed. Ek ko fayda hota hai, ek ko nuksan hota hai. So ticks ya fleas jo aapke dogs ya cats mein aapko dekhne ko milte hain, wo kya karte hain? They feed on these dogs and cats blood, right? They suck karte hain blood ko. But dogs or cats ko kya rain ko nuksan hota hai, they get harmed by these ticks. So this is the kind of a relationship in which one species benefits while the other gets harmed. Now competition mein kya hota hai? Neither species benefit from the relationship. Kisi ko bhi fayda nahi hota hai. Competition mein to obviously जो भी लिमिटेड रिसोर्सेस हैं, अगर उसके लिए दो लोग फाइट कर रहे हैं तो दोनों को ही कम मिलेगा ना, तो दोनों को ही कोई फायदा नहीं होने वाला. न्यूट्रलिज्म में बोथ स्पीशीज आर अनअफेक्टेड बाय देयर रिलेशनशिप, यानी कि दोनों में किसी को भी ना नुकसान हो रहा है ना फायदा हो रहा है, बोथ आर अनअफेक्टेड. नाउ द सेकेंड क्वेश्चन इज द स्टडी ऑफ इंट्रैक्शन बिटवीन द लिविंग ऑर्गेनिज्म एंड द इन्वायरमेंट इज कॉल्ड वॉट. So the options are ecology, ecosystem, ecosphere, biosphere, or the ecotone. The correct answer here is ecology. Okay, so ecology, आपके दो terms से मिलकर बना है, which is your oikos and logos. ठीक है, oikos is your habitat. ठीक है, home or habitat. And then we have the logos, which means study. So this is the study of the habitat of living organism, right? So habitat kya hai? Habitat that means in the environment, the physical environment in which the organism lives, right? So this is the study of these living organism interacting with their environment or themselves, all right? So ecology is the study of interaction between the living organism and the environment, all right? Ecosystem kya hota hai? Ecosystem ek functional unit, ek structural functional unit hai, which consists of a community of a living organism and the interaction between these living organism and the physical environment. So ecology is the study of this, while ecosystem is the structural unit in which this living organism lives and interact with their physical environment. All right.
देन द इकोस्फेयर, व्हाट इज इकोस्फेयर? इकोस्फेयर जनरली आप इस तरीके से समझ लीजिए, दिस इज दैट पोर्शन ऑफ अर्थ और एटमोसफेयर वेयर देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ लाइफ. एंड बायोस्फेयर इज ऑल्सो सबसेट ऑफ इकोस्फेयर. ठीक है, तो बायोस्फेयर एंड इकोस्फेयर को इंटरचेंजेबली भी यूज किया जाता है, राइट? बट अगर मेजर सेंस में देखें तो बायोस्फेयर इज अ सबसेट ऑफ इकोस्फेयर. एंड बायोस्फेयर में क्या होगा, वेयर दी अर्थ एटमोसफेयर, लिथोस्फेयर एंड हाइड्रोस्फेयर को एग्जिस्ट, राइट? एंड देन वी हैव इकोटोन. इकोटोन इज द ट्रांजिशनल जोन. ये एक ट्रांजिशनल जोन है बिटवीन टू इकोसिस्टम, दो इकोसिस्टम का बीच का ट्रांजिशन जोन है. फॉर एग्जाम्पल आपका ये टेरेस्ट्रियल जोन है और ये आपका मरीन है, मरीन एरिया है. तो इसके बीच का जो ट्रांजिशन होगा, अब ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पर लैंड है और अचानक से यहाँ पर सी आ जा रहा है, तो यहाँ पे कुछ तो होगा एरिया जो ट्रांजिशन टाइप का होगा, यानी कोई मार्शी एरिया होगा समथिंग, राइट? उसको हम बोलते हैं इकोटोन. नाउ क्वेश्चन नंबर थर्ड इज, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एबायोटिक कॉम्पोनेंट ऑफ द एनवायरनमेंट. सी, जब हमने इकोलॉजी पढ़ा था, हमने बोला था कि दिस इज द स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म विद देयर एनवायरनमेंट. सो दैट एनवायरनमेंट कंसिस्ट ऑफ टू कॉम्पोनेंट्स, बायोटिक एज वेल एज एबायोटिक. बायोटिक इज योर लिविंग थिंग्स, लिविंग कॉम्पोनेंट्स दैट दैट आर प्रेजेंट इन द एनवायरनमेंट एंड दैट इंटरैक्ट्स विद द लिविंग बींग्स. सो बायोटिक हो गया. एंड ए बायोटिक में क्या होगा, नॉन लिविंग बींग्स, नॉन लिविंग थिंग्स जो होंगी और कॉम्पोनेंट्स होंगे दैट विल फॉर्म द पार्ट ऑफ दिस ए बायोटिक कॉम्पोनेंट ऑफ द एनवायरनमेंट. अब आपको आइडेंटिफाई करना है विच इज नॉट एन ए बायोटिक कॉम्पोनेंट, दैट मीन्स विच इज अ बायोटिक कॉम्पोनेंट. जो भी बायोटिक कॉम्पोनेंट है उसको आइडेंटिफाई करना है. सो आपके ऑप्शन है एटमोस्फेरिक गैसेस, रेडिएशन, प्लांट्स, सॉयल और टोपोग्राफी. द करेक्ट आंसर हियर इज प्लांट. सो प्लांट इज एन बायोटिक कॉम्पोनेंट, राइट? प्लांट इधर ग्रीन और नॉन ग्रीन प्लांट, दीज आर द बायोटिक कॉम्पोनेंट. वाइल द गैसेज, रेडिएशन और सनलाइट, सॉयल, टोपोग्राफी, ऑल दीज आर ए बायोटिक कॉम्पोनेंट्स. सो लिस्टेड डाउन दीज कॉम्पोनेंट्स ऑफ एनवायरमेंट विच आर ए बायोटिक एंड बायोटिक. सो बायोटिक में आपके कहेंगे बोथ ग्रीन प्लांट्स एंड नॉन ग्रीन प्लांट्स, देन द लिविंग ऑर्गेनिज्म लाइक द कंपोजर्स, पैरासाइट्स, एनिमल्स, मैन, दीज आर बायोटिक कॉम्पोनेंट. एंड ए बायोटिक कॉम्पोनेंट्स में क्या होंगे, एनर्जी, रेडिएशन, टेम्परेचर, एटमोस्फेरिक गैसेस, विंड, फायर, ग्रेविटी, टोपोग्राफी और द रिलीफ, देन सॉयल और द जियोलॉजिक सबस्ट्रेटम. सो ऑल दीज आर द ए बायोटिक कॉम्पोनेंट्स. ठीक है, और इकोलॉजी में क्या हम पढ़ते हैं, इंटरैक्शन बिटवीन दीज लिविंग ऑर्गेनिज्म बिटवीन विद देयर एनवायरनमेंट. एनवायरनमेंट में बहुत बायोटिक एंड ए बायोटिक कॉम्पोनेंट्स आएंगे, तो इन सभी के साथ जो लिविंग बींग्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उसका इंट्रैक्शन कैसे है, किस तरीके से हो रहा है, कैसे अफेक्ट कर रहे हैं ये एक दूसरे को, यही हम पढ़ते हैं इकोलॉजी में. द क्वेश्चन नंबर फोर्थ इज द प्लांट विच प्रोड्यूस देयर फूड्स बाय देमसेल्व्स, ओके, थ्रू फोटोसिंथेसिस आर कॉल्ड व्हाट. तो जो प्लांट्स अपना फूड खुद बना सकते हैं थ्रू अ प्रोसेस कॉल्ड फोटोसिंथेसिस, सो दीज आर कॉल्ड, ऑप्शंस हियर आर हेटरोट्रॉफ्स, फेगोट्रॉफ्स, सेप्टोट्रॉफ्स, ऑटोट्रॉफ्स और नन. दीज आर द ऑटोट्रॉफ्स. ठीक है, यानी कि दे आर सेल्फ सफिशिएंट इन प्रिपेयरिंग देयर फूड बाय देमसेल्फ, दे डू नॉट डिपेंड ऑन अदर्स. व्हाइल हेटरोट्रॉफ्स और फेगोट्रॉफ्स क्या होते हैं, दे आर द कंज्यूमर्स. ऑटोट्रॉफ्स क्या होंगे, ये प्रोड्यूसर्स हैं, राइट? वेल दीज आर दी कंज्यूमर्स. इनफैक्ट सेप्टोट्रॉफ्स भी कंज्यूमर्स है. सेप्टोट्रॉफ्स बस डिफरेंस ये है कि सेप्टोट्रॉफ्स दे फीड ऑन द डेड ऑर्गेनिक मैटर, राइट? डेड ऑर्गेनिक मैटर. वेल हेटरोट्रॉफ्स एंड फेगोट्रॉफ्स दे फीड ऑन द ऑटोट्रॉफ्स. एंड समटाइम्स इसमें कैटेगरीज होते हैं, प्राइमरी कार्निवोर्स, सेकेंडरी कार्निवोर्स, दैट फीड ऑन, लाइक सेकेंडरी कार्निवोर्स वुड फीड ऑन दी प्राइमरी कार्निवोर्स, लाइक पर मेजॉरिटी आप ओवरव्यू अगर समझे इसका ब्रॉडर परस्पेक्टिव, तो हेटरोट्रॉफ्स, फेगोट्रॉफ्स आर द कंज्यूमर्स दैट फीड ऑन और दैट दैट कैन नॉट प्रोड्यूस देयर ओन फूड बट दे आर डिपेंडेंट ऑन द अदर लिविंग बींग्स और द ऑटोट्रॉफ्स और द प्रोड्यूसर्स. नाउ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ इज What could be the possible cause of climate change? Climate change क्या होता है? This is the alteration in the temperature or
the weather pattern in a very long period of time. ठीक है, किसी particular place का अगर temperature में change आ रहा है या उसका weather pattern जो है that is changing is known as the climate change. Normally naturally climate change होता है, but concern इस time पर क्या है climate change का, why it is always in news? क्योंकि ये जो climate change हो रहा है it is mainly due to the anthropogenic causes, mainly due to the man-made causes, right? कि कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, ग्रीन हाउस गैसेज का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, देर इज एन हीटिंग ऑफ द अर्थ, देर इज एन इंक्रीज इन द टेम्परेचर विच इज विच नॉर्मली टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम और हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स टू इंक्रीज, राइट? सो दिस इज द प्रॉब्लम बिहाइंड द क्लाइमेट चेंज, ऑल्दो क्लाइमेट चेंज इज अ नेचुरल प्रोसेस, राइट? नाउ द कॉजेज बिहाइंड दिस कुड बी वेरिएशन इन द सन्स एनर्जी रीचिंग द अर्थ. यस, जो भी सन एनर्जी आपकी अर्थ पे पहुंच रही है, जो इंटेंसिटी है, अगर वो बढ़ जाएगी तो ऑब्वियसली आपके अर्थ का एटमॉस्फेयर का जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाएगा. सो दिस कुड बी अ चेंज, दिस कुड बी अ पॉसिबल कॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज, राइट? सेकेंड इज द चेंज इन द रिफ्लेक्टिविटी ऑफ अर्थ एटमॉस्फेयर एंड सर्फेस. सो यू मस्ट बी अवेयर दैट कि जब भी सन रेज अर्थ पर रीच करती हैं, जब भी पहुँचती हैं, तो अर्थ सर्फेस क्या होता है, वो रिफ्लेक्ट बैक करता है, राइट? इन सन रेज को, सनलाइट को रिफ्लेक्ट करता है. जो एटमॉस्फेयर में गैसेस होती हैं दैट ऑल्सो रिफ्लेक्ट बैक दीज सन रेज और सनलाइट. अगर रिफ्लेक्टिविटी में चेंजेस आ जाएं, यानी कि जितना अर्थ एटमॉस्फेयर रिफ्लेक्ट कर रहा था उतना नहीं कर पा रहा है, उसकी जगह पे एब्जॉर्ब कर रहा है सनलाइट को, तो क्या होगा, अर्थ का टेम्परेचर हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा. सो अभी नॉर्मली क्या होता है, जो स्नो कवर होता है, जो वाइट सर्फेस होता है, नॉर्मली जो लाइट सर्फेस होता है वो रिफ्लेक्ट ज़्यादा करता है, एंड जो डार्क सर्फेस होगा वो क्या करेगा, एब्जॉर्ब करता है लाइट को. सो अर्थ में क्या होता है, जैसे अंटार्कटिक है या फिर ग्लेशियर्स हैं, जो भी आपका स्नो कवर होता है दैट रिफ्लेक्ट्स बैक योर सनलाइट, उसका एल्बिडो ज़्यादा होता है. एल्बिडो है ना, द अमाउंट ऑफ सनलाइट दैट इज रिफ्लेक्टेड बाय द सर्फेस और द मटीरियल, उसको हम एल्बिडो कहते हैं. सो स्नो कवर क्या होता है, इसको रिफ्लेक्ट बैक करते हैं. अब क्या हो रहा है, आपका कार्बन सूट जो है वो इंक्रीज हो रहा है, तो वो क्या करते हैं, यहाँ पे डिपॉजिट हो जाते हैं स्नो सर्फेस में, वाइट सर्फेस में डिपॉजिट हो गया, तब क्या कर दिया, इसको डार्क कलर का कर दिया, नाउ इट्स गोइंग टू एब्जॉर्ब द सनलाइट मोर, राइट? तो रिफ्लेक्टिविटी कम हो गई है, इसकी वजह से क्या होगा, एब्जॉर्ब ज़्यादा करेगा तो टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ेगा, राइट? सो दिस इज द अनदर रीजन. नाउ थर्ड इज द चेंजेस इन द ग्रीन हाउस इफेक्ट. यस, दिस इज ऑल्सो अ मेजर कॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज. ग्रीन हाउस इफेक्ट में कैसे चेंज होगा, एटमॉस्फेयर में ग्रीन हाउस कॉन्सेंट्रेशन जब बढ़ जाता है, फॉर एग्जाम्पल कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, अब ये क्या करेंगे, ये एनर्जी को ज़्यादा एब्जॉर्ब करती हैं, रिफ्लेक्ट नहीं करती हैं, एब्जॉर्ब ज़्यादा करती हैं. ग्रीन हाउस इफेक्ट में ये होता है, इट क्रिएट्स अ वार्म ब्लैंकेट अराउंड द एटमॉस्फेयर, अराउंड द अर्थ सर्फेस, राइट? तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है, इसमें भी अगर चेंजेस आ जाएँ, ग्रीन हाउस गैसेस का कॉन्सेंट्रेशन अगर ज़्यादा बढ़ जाए, सो दैट विल ऑल्सो लीड टू द क्लाइमेट चेंज. सो ऑल ऑफ दीज ऑप्शन आर करेक्ट. Now question number 6 is, which of the following involves in situ conservation? In situ conservation क्या है? On-site conservation, यानी कि you are protecting your organism in their natural habitat. ठीक है, artificially आप ऐसा नहीं कर रहे हैं कि किसी animal को forest से लेकर आ रहे हैं और artificially आपने zoo बना लिया, वहाँ आप रख के उसको conserve कर रहे हैं या preserve कर रहे हैं उस species को. You are preserving or conserving these organisms or these plant species in their natural habitat where they are naturally growing. Options are here, botanical gardens, national parks, wildlife sanctuaries, or both A and B. Look, botanical gardens are not. Botanical gardens are artificially constructed. This is the man-made construction. Botanical gardens or zoos. So this is not in situ conservation. What will happen? This is ex situ conservation. नेशनल पार्क्स एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, दीज आर द मोड ऑफ इन सीटू कंजर्वेशन. ऑलराइट, सो नेचुरल एरिया है जो एग्जिस्ट करता है उसको हम डेजिग्नेट कर देते हैं कि ये एक नेशनल पार्क हो जाएगा, तो देन देर विल बी सम लॉज एंड रेगुलेशंस टू कंट्रोल द ह्यूमन इंट्रैक्शन और ह्यूमन इंटरफेस, राइट? सो दीज आर द नेचुरली अवेलेबल एरियाज, बट दीज आर डेजिग्नेटेड बाय द लॉ और द अथॉरिटी. So national parks and wildlife sanctuaries, both of these are the method of in situ conservation. The correct option would be E here. Now question number 7th is, which of the following method is used in the conservation of soil? Okay, so first one is controlling grazing.
यस, दिस इज द मेथड ऑफ कंजर्वेशन ऑफ सॉइल. कंट्रोलिंग ग्रेजिंग में क्या है कि आपके जो भी पेस्टोरल एरियाज हैं, पास्चर्स हैं, यू आर डिवाइडिंग इट इन इनटू परमानेंट पार्ट एंड द टेम्पररी पार्ट, राइट. एंड देन यू आर अकॉर्डिंगली, आपका जो भी लाइफ स्टॉक है उसको आप मैनेज कर रहे हैं सो दैट द ग्रेजिंग कुड बी कंट्रोल. अब ग्रेजिंग ज़्यादा हो जाती है तो क्या होता है, बेसिकली जो ग्रासेस होते हैं वो सॉइल को इंटैक्ट करके रखते हैं. दैट प्रिवेंट्स द सॉइल रन ऑफ और रेन वाटर रन ऑफ बोल सकते हैं, या फिर फ्रॉम इरोजन, सॉइल इरोजन से उसको प्रिवेंट करते हैं. ठीक है, तो ग्रासेस होंगे, प्लांट्स होंगे, वो क्या करते हैं सॉइल को एक तरीके से इंटैक्ट करके रखते हैं, लूज नहीं होने देते. ग्रेजिंग ज़्यादा हो जाती है तो सॉइल बिकम्स लूज एंड इट इज़ मोर प्रोन टू द सॉइल इरोजन बाय द एक्शन ऑफ विंड और द रेनफॉल, राइट. सो कंट्रोलिंग ग्रेजिंग इज अ मेथड ऑफ कंजर्वेशन ऑफ सॉइल. सेकेंड इज द टेरेसिंग. टेरेसिंग में क्या होता है, बेसिकली इस तरीके का आपका स्लोप है प्लेन, तो यहाँ पे क्या होगा, अगर रेनफॉल होती है तो एग्रीकल्चर रन ऑफ जो होगा, सरफेस रन ऑफ होगा वो ज़्यादा होगा क्योंकि स्लोप आपका ज़्यादा है. बट अगर आप इसको इस तरीके से ब्रेक कर दें टेरेसेस के फॉर्म में, तो अब जब भी अगर रेनफॉल हो रही है तो बेसिकली ये क्या होगा, यहाँ गिरेगी तो इट लोअर्स द प्रोसेस ऑफ सॉइल रन ऑफ और द रेन वाटर रन ऑफ, राइट. एक जो स्पीड एक स्लोप प्रोवाइड करते हैं उस स्पीड को लोअर डाउन कर देती है एंड इट ऑल्सो प्रोटेक्ट्स द सॉइल फ्रॉम गेटिंग इरोडेड. नाउ थर्ड इज द कंट्रोल फ्लोइंग. कंट्रोल फ्लोइंग में क्या होता है, देयर इज अ स्लोप लाइक दिस. फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये सरफेस है, आप इसमें क्या करेंगे, यू विल बी प्लांटिंग और फ्लोइंग लाइक दिस अक्रॉस द स्लोप, यू विल बी प्लांटिंग लाइक दिस. सो दीज कंटूर्स विल एक्ट एज अ फिजिकल बैरियर इन they will act as a physical barrier for your erosion. For example, if soil is getting eroded, so these ridges jo honge wo these ridges will prevent the soil from further getting eroded or further running down the slope, right. So control plowing is also one of the method of the conservation of soil. Then we have reforestation. Obviously you're growing more plants or trees, so kya hoga, jo trees hoti hain wo obviously soil ko intact karke rakhengi, they will not be loosened particles of the soil, there will be no loose particles, right. So obviously they are going to protect this soil surface from getting eroded. So all these methods are used for the conservation of soil. So E would be the right answer. Now question number 8 is decomposers include what? Decomposers kya hote hain, basically organic matter ko decompose karte hain, right. So ab ye kya hai, bacteria, fungi, virus. Virus is not a decomposer, right. Bacteria and fungi both decomposes your organic matter. So both A and B would be the right answer. Now question number 9 is the term ecosystem was introduced by whom? So this ecosystem term was introduced by Tensley. So ecosystem, we have already discussed, this is a structural and functional unit consisting of a community of living organism and their interaction with their physical environment. So this is the ecosystem. This is a unit of biosphere basically. Remember this name also. Ernst Haeckel ने coin किया था ecology term. Okay? Ecology ये जो term था, this was coined by Ernst Haeckel. Now question number 10. This is the last question of the today's series. Which of the following is true? First is no two biomes are alike. Biomes क्या होते हैं? देखो जो biosphere होते हैं, biosphere में हमने पढ़ा था, biosphere is an area that consists of your hydrosphere, lithosphere and the atmosphere and where the life can exist, right. So biosphere ka jo terrestrial portion hai, terrestrial portion ki humse baat kare, is terrestrial portion ko bade bade regions mein divide kiya jata hai which are known as biomes, theek hai, based on their climatic condition kaisi hai, vegetation और द टाइप ऑफ सॉइल, ठीक है. अब क्योंकि इन बायोम्स को डिवाइड ही किया जा रहा है ऑन द बेसिस ऑफ देयर क्लाइमेट एंड वेजिटेशन एंड द सॉइल कंडीशन, सो ऑब्वियसली दे वुड बी डिफरेंट. अगर सिमिलर टाइप की क्लाइमेट या वेजिटेशन होगी तो वो एरिया एक पर्टिकुलर बायोम का ही पार्ट हो जाएगा. सो दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट, नो टू बायोम्स आर अलाइक. दो बायोम्स एक जैसे नहीं हो सकते क्योंकि दे हैव डिफरेंट क्लाइमेटिक बाउंड्रीज और वेजिटेशन. सो दिस वन इज करेक्ट. Now the second is ecotones have more species diversity than the adjacent ecosystem. So मैंने बोला था ecotone क्या होते हैं, आपके दो ecosystem के बीच का transition area होता है, ठीक है.
इसलिए यहाँ पे क्या होता है, इकोसिस्टम वन के भी स्पीशीज मिलते हैं और इकोसिस्टम टू के भी स्पीशीज मिलते हैं, ये ट्रांजिशनल जोन है। तो इसीलिए यहाँ पे देखा गया कि दिस रीजन हैज मोर डाइवर्सिटी देन देयर एडजेसेंट इकोसिस्टम, सो दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट। नाउ सी इज नो टू स्पीशीज हैव एग्जैक्ट आइडेंटिकल नीश। नीश क्या होता है, दिस इज द यूनिक फंक्शनल रोल ऑफ अ स्पीशीज विच इज कैरेक्टराइज बाय इट्स बायोलॉजिकल फिजिकल और द फंक्शनल नीड्स। ठीक है, तो हर एक स्पीशीज का एक अपना अलग डिफरेंट रोल होता है और डिफरेंट फिजिकल नीड्स होती हैं, बायोलॉजिकल नीड्स होती हैं। राइट, सो कोई भी दो स्पीशीज के जो नीश होगा वो सिमिलर नहीं होगा, तो दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट एंड द करेक्ट ऑप्शन हियर वुड बी डी। राइट, सो दिस वॉज ऑल अबाउट टूडेज सेशन एंड आई होप यू लाइक इट। इन केस यू हैव एनी क्वेरीज, you want to ask something, you can post down in the comment section. Alright, so this is all about today's session. We'll see you in the next session. Till then, keep working hard, keep studying. Goodbye.